गाइस, तो आज भी प्रैक्टिकल डे है और आज हम लोग बनाने वाले हैं अदरक की कैंडी। ठीक है, मतलब वो विक्स जैसा ही बनता है और वो सर्दी खांसी में काम भी आता है। तो यहाँ पे अदरक को जला के छीला जा रहा है। बनाना और दूसरा क्या होगा ना, ठंडा होगा नहीं जल्दी से आपका हाथ जल जाएगा। तो ये बेटर ऑप्शन है कि आप इसमें वो कॉलेज के बाहर का व्यू दिखाती है। आजकल जितनी जनसंख्या कॉलेज में दिखती है उससे ज़्यादा तो कॉलेज के ग्राउंड में दिख जाती है। और वो अपने कॉलेज में स्विमिंग पूल बोलते हैं, लेकिन हम उसको यहाँ से तालाब बोलते हैं। तो ये है कैंडी बॉयज बना रहे हैं। बस कैंडी जैसा लग जाए, वो लग जाएगा गाइस, चिंता मत करो। तेजू एक और दीपक को भी करा, दीपक को नहीं कर तेज का ना। अरे तेजू ऐसे ही करना हाँ, मतलब प्रॉपर वे से। कैसा लग रहा है? अदरक का टेस्ट आ रहा है। लोग तो घर से आ जाते हैं उठा के आ जाते हैं यहाँ बताने की नमक कम है, मिर्ची कम है, वगैरह वगैरह। दिख रहा है सब आज, दिख रहा है। ये खुद बनाता है इसलिए इसको आता है ना। ये देखो ना, अब कर खुद का बनाया हुआ ना, जैसा भी बना खिला जाते हैं। ठीक है, बता तो इधर आके चलो खा के बता कैसा लग रहा है। नमक मिर्ची बराबर है। मीठा कम, बहुत थोड़ा थोड़ा। अरे चलाना उसको, उंगली से चलाना है। अरे चलो उंगली से काम। अबे तभी तो बोल रहा हूँ, हाथ चलाओ भी। डबल सुनने में क्या दिक्कत है? अबे क्या है, गुड़ गोबर कर रहा है बे? निकाल गया वो देख।
ये भी होता है पूरे प्रैक्टिकल के बाद लास्ट में ये होता है तभी से बोला पढ़ा दे करके भाई समझता नहीं बात है